काफ़ी मस्त व्यू है, एंजॉय करने में काफ़ी मज़ा आता है। ये पब्लिक यहाँ पे फ़ोटो वोटो खूब खींच रही है। ये देखो इतना अच्छा है। पहाड़ों में घूमने का मज़ा ही कुछ और है। ये आपने वो रील देखी होगी, आप जाएं पहाड़ में, हम आ गए पहाड़ में। ये अपना रास्ता है ये।